गाइस मैं एक छोटा सा अपडेट देना चाहता हूँ इस वीडियो के बीच में कि एक रॉयल पास गिव होगा 300 सब्सक्राइबर पे। तो गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब कर दिए चैनल को, 300 करिए जिससे कि हम एक रॉयल पास गिव कर पाए। और वीडियो को एंड तक देखिएगा कि क्योंकि एक बग आ गया है BGIM में जब से ये ज़ॉम्बी मोड अपडेट आया है, उसे कैसे फिक्स करना है देखते रहिए। तो गाइस देख सकते हो नया ज़ॉम्बी इवेंट आया है, पर उसके साथ ही साथ एक नया Good बग luck, भी आ mates. गया है। ये बग घै करना फालतू का बग है भाई, फिक्स कैसे करना है भाई? करना कुछ नहीं है, बस सारे टीममेट्स को बोलिए भाई माइक ऑफ करके ऑन कर दे एक बार, वो बग ठीक हो जाएगा। तो भाई लोग जल्दी माइक ऑन ऑफ करो भाई। तो जैसे कि देख सकते हैं कि बग फिक्स हो गया भाई, बस माइक ऑन ऑफ करना है। BGM वाले सुधरेंगे तो है नहीं Let's भाई, fight एक together. से एक फालतू अपडेट्स लाएंगे, ऊपर से बग्स भी Good luck, लाएंगे। तो mates. ठीक है भाई लोग, ये बग्स ऐसे ही ठीक हो जाएगा, खेलते रहो साथ में।